क्यों शरीफ सहाब तारीफ कर रहे थे जिगर को कर गई घायल किसके तेरी निगाहे सितम ओहो इलाज खूब किया तर्दे दिल का तूने सनम आतिशे इश्क कलेजे में दबी रहती है तूने जिस दिल से लगाई है लगी रहती है लेकिन अभी कवाल साब बड़ी तारीफ कर रहे थे क्यों? कि आगे पीछे गुजरता रहता है आगे पीछे गुजरता रहता है बेवजह मुझे पे मरता रहता है अरे मुझे को करने के शरीफ सहाब कि आगे पीछे गुजरता रहता है बेवजह मुझे मरता रहता है मुझे को करने को अपने कावू में जोटी तारीफ करता रहता है क्यों शरीफ सहाब ये बार बार शरीफ सहाब इंदर देखो कि बेकली बेहिसाब होती है बेकली बेहिसाब होती है नींद गायब जनाब होती है इश्क का रोग पालकर शरीफ सहाब जिन्दगानी खराब होती है क्या बात है शीवा शिवानी उनकी जानिस से जोर पे आए हैं बहुत बहुत शुक्रिया लेकिन शरीफ सहाब मैं आप से कह रहे हूं शीवा शिवानी कह रहे हैं शीवा शिवानी वो कह रहे हैं तुम लगती और ताल मखानी ना गमराय ना परेशानी लेकिन ये बार-बार नागिन को भी कह रहे थे अभी कि मेरे दम से आते हैं मसर्रत की पयाम सुन लिजी शरीफ सहाब मेरे मेरे दम से आते हैं मसर्रत के पयाम मेरे दम से भी होता है जीना क्या होता है जोर से बोलो आप लोगो टिक टोक बनाना चाहिए कि मेरे दम से आते हैं मसर्रत के पयाम मेरे दम से भी होता है जीना हराम घर कभी करती हूँ आबाद के मेरे दम से आते हैं मसर्रत की पयाम मेरे दम से भी होता है जीना हराम घर कभी करती हूँ आबाद सुहागन बनकर घर कभी करती हूँ आबाद सुहागन बनकर एसे आशिक को मैं डस्ती हूँ नागन बनकर कर दो कर दो कि शहजादे से दिल लगाओंगी और बन के दुलहन में शरीप सहाब कि शहजादे से दिल लगाओंगी बन के महल में जाओंगी कर ले कितनी भी कोशिश लेकिन तेरे जहासे में मेनाओंगी जा डोस्तों सिषलाव हमेची स्वेल का शिवा शिवानी माशाला सुने इश्ड़े गीत गुन कुन गुनाता है शरीफ साविंधर देखो इश्क के गीत गुन गुनाता है जिन्दगी का सुकू गवाता है मुझको पाने की जुस्त जो करके ही जापते रहो जापते रहो और कापते रहो के इश्क के गीत बहुत हो शुक्रिया के इश्क के गीत गुन गुनाता है जिन्दगी को क्यों गवाता है मुझको पाने की जुस्तुजू करके शरीफ सहाब अरे मोत को क्यों गले लगाता है लेकिन ही बहुत प्यार की बाते कर रहे हैं कि बफ़दारी निभा देना कोई आसा नहीं होता वफदारी निभा देना कोई आसा नहीं होता और जमाने को भुला देना कोई आसा नहीं होता मैं मर जाओंगा ये कहना तो बहुत आसान है लेकिन शरीफ सहाब मैं मर जाओंगा ये कहना तो बहुत आसान है लेकिन किसी पर जा लुटा देना कोई आसा नहीं होता लेकिन हुस्नु सजदंच के जबजेरे बाम आ गया चांद भी जुग जुग के करने सलाम आ गया इस हुस्नु पे सब लगे इस तरह तूटने जैसे बाजार में लगणा हम आ गया लेकिन शरीस आप कहा रहा थे तुम तो मेरी जान हो हाँ है यह कह रहा है इना कह रहा है मेरी जान हो गलत बात है यह तुम तो मेरी जान हो और काफे सारी बाते कह रहे थे कि तेरी जुबान पर यह तो है प्यार की बाते दोस्तों शरीफ सहाब तेरी तेरी जुबान पर यह तो है प्यार की बाते शरीफ सहाब मुझको तो लगती हैं सारी बेकार की बाते पड़ा है एक दफा जो भी ऐसी बातों में नसीब होती नहीं फिर करार की बाते लेकिन ये बार-बार गह रहे थे तुम तो मेरी जान हो जब शरीफ आप सुन लीजे एक लड़की की शादी होती है तो वो सस्तुराल जाती है लेकिन नाइट में इनको क्या हो जाता है जब इनकी शादी हुई इनकी वाइफ इनका इंतिजार कर रही थी तो ये रात को फिर क्या हो जाता है इनको सुनी जड़ा कैसे क्योंकि मौसम भी बड़ा हसीन था रतंजी आ गई थी मौसम बड़ा हसीन था इनकी वाइफ इनका इंतिजार कर रही थी लेकिन फिर क्या होता है मौसम हसी है और शमा ना ही जर्गी करेंगे तमना करके अपने गुना हो की तोबा बस खुदा की अबादत करेंगे करके अपने गुना हो की तोबा बस खुदा की अबादत करेंगे करेंगे तोबादत करेंगे आफान सहाब भेड़ी मंडी मीठ वाले उनकी जानिब से नवासा गया बहुत बहुत शुकरिया और मुर्टजली सहाब उनकी जानिब से भी मुझे सोर पाई बहुत बहुत शुकरिया आखरी शेर दे रही हूँ सुनीगा जब उठा कर हदीसों को देखा तब ये फेजी सबक हमने सीखा विलाएगी होंगे हकदार जन्नत विलाएगी होंगे हकदार जन्नत अपने माबाप की जब उठा कर हदीसों को देखा तब ये फेजी सबक हमने सीखा जब उठा कर हदीसों को देखा जब उठा कर हदीसों को देखा तब ये फेजी सबक हमने सीखा विलाएगी होंगे हकदार जन्नत विलाएगी होंगे हकदार जन्नत अपनी मा की जो खिदमत करेगा विलाएगी होंगे हकदार जन्नत अपनी मा की जो खिदमत करेगा विलाएगी होंगे हकदार जन्नत अपनी मा की जो खिदमत करेगा माशाओ अपनी मा की जो खिदमत करेगा विलाएगी होंगे हकदार जन्नत विलाएगी होंगे हकदार जन्नत